थी। बाद बीमारियां ऐसी हैं जो जिनके साइंटिफिकली साबित है कि उनके कीड़े अंदर तक असर करते हैं और खुलियों पर भी असर अंदाज हो जाते हैं जैसा कि एड्स की बीमारी है बाद ऐसे हैं जो असर अंदाज होते हैं और फिर मार देते हैं मगर खुलियों को इस हद तक नहीं बिगाड़ते कि वो शख्स ना इस तरह नहीं बिगाड़ते कि वह ज़िंदा भी रहे और खुलियों के अंदर ऐसी कमज़ोरी हो जो अगली नस्लों में मुंतकिल हो और बाद में होती है वो मुंतकिल तो इसलिए इस खुदा तला का इंसाफ इस तरह से यहाँ दिखाई देता है कि इसके बरक्स खूबियां भी जो ज़हनी सलाहियतों के साथ ताल्लुक़ रखती हैं वो भी खुलियों में इकट्ठी होती रहती हैं और जमा होकर एक नस्बता ज़्यादा रोशन दिमाग बच्चा पैदा करने की सलाहियत पैदा कर देती हैं इसीलिए ऐसी कॉमें जिनमें इंटर मैरेज बहुत इंटर मेरेज़ बहुत ज़्यादा हैं ख़ानदानी हो या वे ख़ानदानी उनमें आप ये देखेंगे कि या तो जीनियस पैदा हो रहे हैं और या फिर कभी कभी बिल्कुल पागल और बहुत बुनियादी नकायश वाले ये इस तरह होता है कि जो खुलिये बीमारी के हैं वो अगर मिया बीवी दोनों में इकट्ठे हो जाएं तो एक दूसरे से जरब खा जाते हैं इसीलिए वो जो जिनको बीमारी होती है ना अनीमिया की बात क्या कहते हैं उसको एनेमिया। नहीं एनीमिया को कोनीमिया कहते हैं ना कि वो जो जिस खून के अंदर दाखिल होता है अनीमिक टेंडेंसी दो अगर इकट्ठे हो जाएं तो फिर बिल्कुल ही खून के बगैर गुजारे नहीं चलते हेमोफेलिया हेमोफेलिया से हाँ। तो खून बहता है ना बाहर मैं कह रहा हूँ कि बाज ऐसे अनिमिया हैं कि अनीमिक बच्चा रहेगा उसने विरसे में पाया है लेकिन फिर भी खून बनाता रहता है और बाज ऐसे हैं जिनके अंदर थैलासेमिया खून बनना ही खर... खराबी हो जाती है कच्चा खून जिसमें बना के फेंकता है किस्म का कैंसर समझ लें और ऐसे बच्चे को बार बार फिर पूरा खून बदलाना पड़ता है बहुत ही खतरनाक चीज़ है इसके मतलब डॉक्टर कहते हैं कि अगर एक में आधा पाया जाए नसफ़ तो ये एहतियात करो कि उसकी शादी हम, सिर्फ वहाँ की जाए जहाँ इसका कोई किसी किस्म का जूज ना पाया जाए वना तो ज़रब खा जाता है तो ये वो मजमून है जो आप पूछ रहे हैं इंटर बजाते ख़ुद कोई ख़राबी नहीं है लेकिन अगर ये एहतियात ना की जाए इंटर मैरिज में कि एक कजिन है उसकी फैमिली में एक नक्श मौजूद है वो तो इस फैमिली में भी मौजूद है अगर वहाँ आप शादी करेंगे तो बड़ा भारी इस बात का अहतमाल है कि फिर वो दोनों मिलकर आइंदा बच्चों में ज़्यादा बच्चे बीमार पैदा कर दें तो आँखें खोल कर देख कर अगर फैसले किए जाएं तो असूलन कोई नुकसान नहीं है और अगर चुन कर किए जाए कि अच्छी खूबियों वाले कजन में शादियाँ की जाएँ तो फिर वो मल्टीप्लाई करेंगे खूबियां ठीक है